क्या आपने कभी ध्यान दिया है कि अचानक बिना किसी कारण के आपका शरीर हिक हिक करने लगता है? आप उसे रोक भी नहीं पाते, लेकिन ऐसा होता क्यों है? असल में हिचकी तब आती है जब हमारे शरीर की एक सांस लेने वाली मांसपेशी, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, अचानक झटका लेती है। इस अचानक झटके की वजह से हमारी आवाज की नलियां तुरंत बंद हो जाती हैं और तभी हिक की आवाज निकलती है। ऐसा अक्सर तब होता है जब हम बहुत जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ठंडा या गैस वाला सोडा पीते हैं या अचानक जोर से हंसते हैं। कभी कभी ज्यादा खाने से पेट फैल जाता है, जिससे डायाफ्राम की नसों पर असर पड़ता है और हिचकी शुरू हो जाती है। अच्छी बात यह है कि ज्यादातर हिचकियां कुछ ही मिनटों में अपने आप बंद हो जाती हैं। ये बस हमारे सांस लेने की प्रक्रिया में एक छोटा सा गड़बड़ होती है।